Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu Alaikum. I hope you all are fine and staying safe and happy. I am your social study teacher, Ms. Farheen, and I welcome you all to your social study class. My dear students, as you know that we are on unit number 5, that is geography, and today I am going to deliver its lecture number 27. This is from part 4, that is population. So my dear students, let's get started. So let's quickly recap what we have done in the previous lecture. So quickly tell me, what is the current population of the world? Very good. That is 7.8 billion. Okay, my dear students. So in today's lecture, the students will be able to describe the factors affecting the population increase in the Pakistan. So, kin wajuhat ki bina par Pakistan ki population jo hai, usme itna rapid increase jo hai, wo dekhne ko mil raha hai. We will discuss that all today. So, my dear students, quickly tell me that what is the rank of Pakistan among the most populous countries in the world? So, kya aapko pata hai ki aapka jo mulk Pakistan hai, dekhne mein it's a very small part of land. लेकिन ये दुनिया के सबसे ज़्यादा आबादी के लिहाज से जो बड़े यानी कि जिनकी ज़्यादा आबादी है जिन ममालिक की ये उनमें शामिल है. एंड डू यू नो द रैंकिंग ऑफ द वर्ल्ड इट इन द वर्ल्ड इट इज़ रैंक्ड 5th एज द मोस्ट पॉपुलस कंट्री ऑफ द वर्ल्ड, यानी कि दुनिया के 5वें नंबर पर सबसे ज़्यादा आबादी रखने वाला मुल्क है. सो माई डियर स्टूडेंट्स, लेट्स गेट स्टार्टेड. किन वजूहत की बिना पर इसकी आबादी इतनी ज़्यादा है, लेट्स रीड अबाउट इट. क्विकली ओपन द पेज इन योर यूनिट नंबर 5, फैक्टर्स अफेक्टिंग पॉपुलेशन इंक्रीज इन पाकिस्तान. आई होप एवरीबडी हैज़ ओपन द पेज. सो नाउ लेट्स स्टार्ट द रीडिंग. फैक्टर्स अफेक्टिंग पॉपुलेशन इंक्रीज इन पाकिस्तान. द मोर पॉपुलस अ कंट्री इज, लेसर द रिसोर्सेज विल हैव टू बी डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग द सिटीजन्स. लेस पॉपुलेशन मेक इट ईजी फॉर द गवर्नमेंट टू प्रोवाइड बेसिक हेल्थ, एजुकेशन एंड शेल्टर फैसिलिटीज. अकॉर्डिंग टू द सेंसस ऑफ 2017, द पॉपुलेशन ऑफ पाकिस्तान इज इंक्रीज टू अप्रॉक्सीमेटली 2.8 मिलियन फ्रॉम 13.5 मिलियन रिपोर्टेड इन द सेंसस ऑफ 1998. द एवरेज पॉपुलेशन ग्रोथ इज 2.40 एनुअली. दिस रैपिड इंक्रीज इन द पॉपुलेशन मेक्स इट very difficult for the government to provide basic necessities to the people of Pakistan. So my dear students, Pakistan ki abadi jo hai wo waqt ke sath sath badh rahi hai. 1998 ke census ke according, kyunki har 10 saal ke baad hota hai. So 1998 mein Pakistan ki jo abadi hai, it was recorded as 13.5 million and now it is 20.8 million in 2018 census. Yani ki average increase jo hai wo 2.40 jo hai wo record kiya gaya. सो क्या मतलब है, जब ज़्यादा आबादी हो जाएगी तो आपको रिसोर्सेज ज़्यादा चाहिए होंगे और रिसोर्सेज जो है वो आप इतने ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते क्योंकि पाकिस्तान इज़ नॉट अ वेरी रिच कंट्री. सो इस तरह से ज़्यादा लोगों के लिए चीज़ों की जो है वो सहूलतें प्रोवाइड करनी पड़ेंगी, मोर एजुकेशनल रिसोर्सेज, हेल्थ केयर फैसिलिटीज़, डिफेंस फैसिलिटीज़, रोड्स, कार्स, एवरीथिंग विल बी रिक्वायर्ड, मोर हाउसेज दैट विल बी नीडेड. सो इन तमाम चीज़ों का इंतज़ाम करने में टाइम लगता है लेकिन आबादी जो है वो बहुत तेज़ी से बढ़ रही है. So the factors causing a rapid increase in the population of Pakistan are discussed below. Ab ye abadi kyun itni tezi se badh rahi hai, let's discuss it. So lack of education. Lack of education is one of the major causes of the overpopulation. People are not aware of the consequences as they come economic problems due to the increase in population. So my dear students, I would rather say it is lack of awareness. ठीक है, लोगों के अंदर awareness नहीं है कि उनको इस बात का नहीं पता कि अगर population इतनी rapid increase होगी तो we cannot provide resources to you. सो इस वजह से लैक ऑफ अवेयरनेस और एजुकेशन होने की वजह से लोग ये बात नहीं समझते कि मुल्क जो है वो इकोनॉमिकली स्टेबल नहीं रहता और इसी चीज़ की वजह से हम आपको ये चीज़ पढ़ा रहे हैं कि आपको ये चीज़ हमारी अगली नस्लों को ये चीज़ या अवेयरनेस जो है उनके अंदर आनी चाहिए दैट देयर शुड नॉट बी रैपिड इंक्रीज इन द पॉपुलेशन बिकॉज फॉर दैट लोगों के जो वसाइल हैं वो कम पड़ जाते हैं और मसाइल जो हैं उनमें इजाफा हो जाता है. Family planning. People planning programs are suitable for parents and children and beneficial to society and the nation. In Pakistan, people are not familiar with the methods of family planning. This lack of awareness about family planning causes uneven distribution of people in society and leads to overpopulation. There is no proper planning about the future of the coming generations by the government. So my dear students, iske ilawa ye flaw sirf ab hamari awam ke andar nahi hai ke unke andar lack of अवेयरनेस है, कुछ फ्लॉज जो हैं वो हमारी गवर्नमेंट के अंदर भी मौजूद हैं. कुछ फ्लॉज क्योंकि तमाम चीज़ें साथ साथ चलती हैं, गवर्नमेंट को इनिशिएटिव लेना चाहिए कि वो प्रॉपर अवेयरनेस जो है वो क्रिएट करे लोगों के अंदर, वो उनको बताए कि अगर आप ये चीज़ प्लान नहीं करेंगे कि आपकी फ्यूचर जनरेशन जो है क्या उसको तमाम वसाइल जो हैं वो मिल भी सकेंगे या नहीं. सो आई वुड रादर से इट कि लोगों के अंदर अवेयरनेस के साथ साथ फैमिली प्लान को जो प्लान करना है वो भी जो है द प्लानिंग इज़ नॉट देयर. गवर्नमेंट लेवल
पे भी और फैमिलीज की तरफ से भी. व्हेन दे डू नॉट प्लान कि आपकी अगली जनरेशन जो है जिनको इतना रैपिडली जो पैदा हो रही हैं या इतना रैपिड जिनके अंदर इंक्रीज हो रहा है, तो उनको जो है तमाम वसाइल जो है वो नहीं मिलेंगे, बल्कि उनको ज़्यादातर मसाइल का सामना करना पड़ेगा. तो जब ये चीज़ इंसान को समझ में आ जाए कि हमें किस तरीके से इन तमाम चीज़ों को साथ लेकर चलना है, देन दे कैन प्लान आउट इट बेटर वे, इन अ बेटर वे. The next thing is growth rate. As discussed earlier, the population growth rate of Pakistan between 1998 and 2017 was 2.4. This means that every year 2.4% of the people increase in the existing population. This indicates that the growth rate is higher than the death rate of Pakistan. This could be the improvement in the healthcare of facilities, decrease infant mortality, improvement in sanitation and water supplies, the custom of early marriages and lack of women education. So my dear students, एक और चीज क्या है कि ग्रोथ रेट, जिसको हम पहले से पढ़ चुके हैं कि पाकिस्तान का जो ग्रोथ रेट है वो ज्यादा है. सो जब आपका ग्रोथ रेट ज्यादा होगा, यानी कि आपकी पॉपुलेशन के अंदर इजाफा ज्यादा हो रहा है और आपका डेथ रेट कम है, क्योंकि ये चीजें जो है ये साइड बाय साइड होनी चाहिए. यानी कि अगर आपकी पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है तो देयर शुड बी ए डेथ रेट ऑल्सो, क्योंकि ये नेचर है. मैं ये नहीं कह रही कि लोग मर जाए, क्योंकि ये नेचर है. इट्स ऑल अबाउट नेचर. व्हेन देयर इज मोर इंक्रीज इन द ग्रोथ इन द पॉपुलेशन एंड देयर इज लेस डेथ रेट, तो इसकी वजह से क्या होगा, आपको एजुकेशन फैसिलिटीज़ नहीं मिलेंगी, आपको हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ नहीं मिलेंगी, अवेयरनेस लोगों के अंदर प्रॉपरली क्रिएट नहीं होगी, बच्चे जो आने वाले हैं उनकी जो हेल्थ केयर है उसके ऊपर फोकस नहीं किया जा सकेगा. इसके अलावा इसके और वजूहात क्या है कि ख़वातीन जो हैं उनके अंदर भी लैक ऑफ अवेयरनेस जो है वो मौजूद है, जिसकी वजह से, और अर्ली मैरिज जो है वो भी इसका एक बहुत बड़ा जो है इसकी वजह से, इसकी भी ये वजह है जिसकी वजह से पाकिस्तान का ग्रोथ रेट जो है पॉपुलेशन में वो बहुत ज़्यादा है. The next thing is poverty, yani ke ghurbat. It is observed that people with low income believe that an increase in their in-house population will increase their source of income. A single person cannot support their family if he has more children. There will be more earning hands to support the family. That is why poor communities are more crowded than rich ones. So my dear students, ek aur lack of awareness ki wajah se logon ke andar kya cheez dekhne mein samne aati hai ki gareeb awam jo hai ya hamari jo गरीब तबका है वो क्या सोचता है कि अगर हमारी इन हाउस पॉपुलेशन ज़्यादा हो जाएगी तो शायद हमारे वसाइल बढ़ जाएंगे. दैट इज़ नॉट. आपके अगर इन हाउस पॉपुलेशन, आपके घर की आबादी अगर बढ़ जाएगी तो आपके वसाइल नहीं बढ़ेंगे, आपके मसाइल में इजाफा हो जाएगा. इतने सारे लोगों को खाना भी है, खिलाना भी है, एजुकेशन भी देनी है, कपड़ा भी देना है, हेल्थ केयर फैसिलिटी भी देनी है. सो ये तमाम चीज़ें कहाँ से आएंगी, ये एक कमाने वाले इंसान का के हाथ में नहीं है. सो फिर आपको ज़्यादा अर्निंग हैंड्स चाहिए. सो इसी तरीके से गरीब जो हैं वो मज़ीद गरीब होते जाते हैं. और एक चीज़ ये सामने आई है कि जो गुर्बत के लकीर से नीचे लोग हैं और जो गुर्बत की लकीर से ऊपर लोग हैं, जो ऊपर हैं लोग उनकी आबादी ज़रा कम होती है और जो गरीब आवाम है उनकी आबादी ज़्यादा है. सो इट इज़ ऑल बिकॉज ऑफ लैक ऑफ अवेयरनेस, आई वुड से. सो माई डियर स्टूडेंट्स, जब अफराद ज़्यादा हो जाते हैं तो उनको पानी भी चाहिए, उनको एनर्जी भी ज़्यादा चाहिए, उनको खाना भी ज़्यादा चाहिए, उनके वसाइल जो है रिसोर्सेज भी ज़्यादा चाहिए. तो जब रिसोर्स आपको ज़्यादा चाहिए, ज़्यादा लोग, ज़्यादा रिसोर्स, तो ज़्यादा लोग बढ़ाने आसान है, रिसोर्सेज का इंतज़ाम करना जो है इट बिकम्स वेरी डिफ़िकल्ट. सो माई डियर स्टूडेंट्स, सो आप देख सकते हैं कि जब पॉपुलेशन ज़्यादा हो जाती है तो रिसोर्सेज अपने आप जो है वो कम हो जाते हैं, क्योंकि रिसोर्सेज जो है वो नहीं बढ़ रहे जिस तरीके से ग्रोथ रेट बढ़ रहा है. सो व्हाट इज़ द इम्पैक्ट ऑफ ओवर पॉपुलेशन ऑन रिसोर्स डिस्ट्रीब्यूशन? ऑब्वियसली रिसोर्सेज विल बी, देर विल बी लैक ऑफ रिसोर्सेज एंड दे विल नॉट बी डिस्ट्रीब्यूटेड इवनली अमंग द पीपल. सो इंक्रीज इन पॉपुलेशन मीन्स डिक्रीज इन द resources and uneven distribution of resources also. For practice, you can download this worksheet from the description box below this video, or you can get it in print form by your teacher. Write down your name and your class and then start working on it. ये बहुत important worksheet है, इसको ज़रा गौर से सुनिएगा, then you will be able to complete it. So write down your name and your class and then what does the following picture indicate? So आपको यहाँ एक picture नज़र आ रही है, basically it is a time and population resource graph. So, आपको जो रेड लाइन है ये क्या शो कर रही है, ये आपको रिसोर्स शो कर रही है, और जो ब्लू लाइन है वो आपको पॉपुलेशन जो है उसका इंक्रीज शो कर रही है. सो आप यहां देख सकते हैं कि यहां पे आपको टाइम शो किया जा रहा है. सो विद द टाइम आप क्या चीज देख रहे हैं कि पहले रिसोर्स जो है वो हमारे पास कितना ज्यादा था, बट जैसे जैसे टाइम इंक्रीज हो रहा है हमारा रिसोर्स जो है वो डिक्रीज होता जा रहा है और हमारी पॉपुलेशन जो है वो
इंक्रीज होती जा रही है. सो हाउ यू विल एक्सप्लेन दिस पिक्चर दैट विद द इंक्रीज इन टाइम वी कैन सी दैट देर इज अ डिक्रीज इन रिसोर्सेज एंड देर इज एन इंक्रीज इन द population or the growth rate of the people. So that is why there will be uneven distribution of resources, there will be lack of education, there will be lack of resources, so there will be lack of healthcare facilities. So all these problems will be faced with an increase in population and lack of resources. So next question is, what is the impact of population increase on poverty? So kis tarike se jo इंक्रीज इन पॉपुलेशन है उसका गुर्बत के ऊपर किस तरीके से इफेक्ट होगा. सबसे पहले ये कि गरीब लोग जो हैं उनके अंदर अवेयरनेस की कमी है, और जैसे जैसे पॉपुलेशन इंक्रीज होती जाती है गरीब लोग जो हैं दे बिकम मोर सप्रेस्ड एंड दे बिकम मोर पुअर, क्योंकि उनके पास रिसोर्सेज जो हैं वो कम हो जाएंगे. दे हैव टू फीड मोर पीपल, दे हैव टू प्रोवाइड सिक्योरिटी, फूड, water, medical to more people. So इस वजह से they become more poor and poor because it is not in the hand of one person to take care of so many people. So this is how you will complete the worksheets. For this question you can also take help from the book. Okay my dear students, for homework you will do question number 5 from exercise A and question number 2 from exercise B in your notebooks, and you will also do question number 4 from exercise C, why population of Pakistan is increasing rapidly. And my dear students, in today's lecture we have discussed that growth rate is increase of population with the time, and we have discussed that the increase in population is due to the lack of education, poor family planning, poverty and etc. So in the next lecture we will discuss that impact of population increase on the students community. So kis tarike se growth rate ya increase in population jo hai wo student life ko affect karta hai, we will discuss that in next lecture. Until then keep everybody around you safe, have a good day, thank you so much and Allah Hafiz.